तरीके के बढ़िया क्वालिटी वाले स्टूल कहाँ मिलने वाले हैं? बिग डिस्काउंट मार्ट में। मैम इसके रेट बताइए थोड़ा। 420, 480, 370, 410, 420 और ये फोल्डेबल है, आप इसको कहीं भी कैरी करके ले जा सकते हो। इस तरीके का फोल्डेबल वाला शू रैक मैम कितने का मिल जाता है? 6 रैक वाला 600 में और 4 रैक वाला 500 में। बहुत बढ़िया। इस तरीके का मैजिक स्पिन मॉप कितने का मिल जाता है? 850। इस तरीके का फ्रूट बास्केट कितने का मिल जाएगा? 380, 350, 600। इस तरीके के बहुत सारे आइटम आपको बहुत अच्छे रेट में मिल जाते हैं। जैसे इस तरीके का ग्रीन लीफ वाला बास्केट हो गया मैम, ये कितने का पड़ने वाला है? 120। 120 रुपए का। इसको लेने के लिए कहाँ आना पड़ेगा? नांगलोई मेट्रो पिलर नंबर 442 के सामने बिग डिस्काउंट मार्ट। या फिर दिए हुए नंबर पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, जहाँ पे ये बेहतरीन ऑफर आपको मिलते रहते हैं।